إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دین اسلام وہ مذہب ہے کہ جو ایک مکمل رابطہ حیات ہے اس دین کو ماننے والے اس دین پر عمل کرنے والے اس دین کو قبول کرنے والے ایک ایسے دین کو اختیار کرتے ہیں کہ جس میں کسی انسان کے پیدا ہونے سے لے کر اس کے مر جانے تک کے تمام معاملات جو ہیں اس میں بتا دیے گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک اپنی امت اپنے صحابہ کرام کو یہاں تک کے مسائل بتا دیے کہ بیت الخلاء میں جانے کے آداب کیا ہیں اور جب کوئی بیت الخلاء سے نکلے تو کون سی دعائیں پڑھنی چاہیے اور یہود اس بات پر مذاق اڑایا کرتے تھے کہ تمہارا نبی تو وہ نبی ہے کہ جو تمہیں بیت الخلاء جانے کے آداب بھی بتاتا ہے جو تمہیں استنجا کرنے کے آداب بھی بتاتا ہے یہ اس دین اسلام کی حقانیت اور اس دین اسلام کی تکمیل کا اندازہ اس بات سے کر لیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی چھوٹے سے چھوٹا معاملہ اور کوئی بڑے سے بڑا معاملہ نہیں چھوڑا اور جب اللہ نے یہ بات قرآن میں نازل کر دی کہ آج کے دن تمہارا دین جو ہے تمہارے لیے مکمل کر دیا گیا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا کہ اللہ نے ہمارے لیے اس دین اسلام کو بحیثیت دین پسند کر لیا اور جب ہمارے پاس ایسا دین ہے کہ جس میں تمام مسائل کا حل وہ کسی کے جینے مرنے کے مسائل ہوں وہ کسی کی شادی اور غمی کے مسائل ہوں وہ کسی کے پیدائش کے مسائل ہوں تمام کے تمام جب اس دین میں بتا دیے گئے
अब अगर कोई इन मसाइल को दीन इस्लाम किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की मौजूदगी में वाज़ रुश्द व हिदायत के सरचश्मे के होते हुए किसी और तरीके से उन मसाइल को हल करे तो ये कतन उसके लिए जायज़ नहीं है और उस शख्स की गुमराहियत में कोई शक नहीं कि जो चीज़ अल्लाह ने बज़रिए वही हम तक भिजवाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम उसको छोड़कर दुनिया के रस्म व रवाज और दुनिया की बातों को ले लें, सुन्नत को हम छोड़ दें और बिदात को सीने से लगा लें। और यही एक मामला जो है हदीस में आता है, सही मुस्लिम की हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह जब भी किसी उम्मत में कोई नबी भेजता है और वो नबी जब चला जाता है तो उसके बाद पीछे कुछ लोग ऐसे नाखल्फ जो है पीछे रह जाते हैं, ऐसे नालायक लोग पीछे रह जाते हैं कि जो लोगों को गुमराह करते हैं। और फरमाया यकूलून माला यफअलून व यफअलून माला युमरून, वो कहते हैं जो करते नहीं और जो करते हैं उसका हुक्म नहीं दिया गया। सही मुस्लिम की रिवायत है। अगर हम अपना जायजा लें, अपना मुहासबा करें तो आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं क्या ये बात बिल्कुल बरहक और सच नहीं है कि हमारे ऊपर ऐसे लोग मुसल्लत हो चुके हैं, दीन के वो नाम निहाद ठेकेदार, दीन के वो उलमाए सू कि जिन्होंने कुरान और सुन्नत को पसे पुश डालकर दुनिया के रस्म व रवाज और महाना हर महीने में कोई ना कोई एक ऐसी बिदत जारी कर दी सिर्फ अपनी झूठी अना शोहरत और दुनिया के माल के लिए। इस्लामी महीने 12 हैं जिसका जिक्र कुरान में भी आता है, अहादीस में भी आता है। इन 12 महीनों में 4 महीने हुरमत वाले हैं कि जिसमें कत्लो गारत गरी और जिसमें जंगो जिदाल को हराम करार दिया गया और ये दौरे जाहिलियत में भी हुरमत वाले महीने थे। और इन 4 महीनों में रजब, जुल्कादा, जुल्हज्जा और मुहर्रम, ये 4 महीने हैं। 3 महीने यकबा दीगरे हैं और 1 महीना रजब का जो है ये शाबान से पहले है। ये रजब का महीना हुरमत वाला महीना है, इसकी फजीलत यही है कि ये महीना हुरमत वाला है। इसके अलावा आजकल जो मरवजा बिदात इस महीने में जारी कर दी गई उनका सबूत ना तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से मिलता है और ना ही सहाबाए कराम खैरुल कुरून ताबईन तबा ताबईन और आइमा मुहद्दिसीन की जिंदगियों से इन बातों का सबूत मिलता है कि जो आज हमने रजब के महीने में जो बिदात शुरू कर ली। दारमी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई शख्स किसी बिदत को जारी करता है अल्लाह उस बिदत की नहूसत की वजह से उस उम्मत में से एक सुन्नत को उठा लेता है और वो सुन्नत फिर क़यामत तक वापस नहीं पलटती। यही वजह है कि हमारे इर्द गिर्द आजकल बिदात का दौर दौरा है। अगर सुन्नत की बात की जाए, अगर कुरान और सुन्नत और कुरान और हदीस की बात की जाए, बड़ी ही अजनबियत महसूस होती है। कानों ने ऐसी बातें ना तो सुनी होती हैं, ना ही हमने कभी ऐसी बातें किसी को करते हुए देखा। यही वजह है कि जब किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की बात आती है, जब हम ये कहते हैं कि हमारी कामयाबी सिर्फ अल्लाह के तरीकों में है, अल्लाह के हुक्मों में है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों में है, जब हम ये बात कहते हैं तो क्या इसके बाद हमारी जिम्मेदारी खत्म हो जाती है? क्या उसके बाद हमें ये जानने की जरूरत नहीं कि अल्लाह का हुक्म क्या है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है? फिर जब उसके बाद ये कहा जाता है कि ये बात तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से नहीं मिलती, आज का मुसलमान बड़े सगीर पाको हिंद में रहने वाला
ये काम कहां से कर रहा है? उसके पास इस बात की दलील कहां से आई कि ये काम करना सही है? यह सुन्नत में कहां से ये हमें पता चलता है कि ये काम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया? जिस रजब के महीने की बात हो रही है, दौरे जाहिलियत में अरब लोग इस महीने में जानवर ज़िबा किया करते थे, बकरी की कुर्बानी किया करते थे और उसकी खाल जो है उसको दरख्त पे टांग दिया करते थे, जिसको अतीरा बोलते हैं। सही बुखारी की हदीस है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करने वाले हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला फरा वला अतीरा, कि ना तो ये फरा कोई चीज है ना ही अतीरा। फरा कहते हैं उस ऊंटनी के उस पहले बच्चे को कि जिसको दौरे जाहिलियत में अरब अपने लात मनात हुबल और अपने माबूदाने बातला पर जो है वो चढ़ावा चढ़ाया करते थे, नजर दिया करते थे। और अतीरा रजब की उस कुर्बानी को कहते हैं कि जो दौरे जाहिलियत में अरब जो हैं बकरी को ज़िबा किया करते थे सिर्फ और सिर्फ सवाब की नीयत से, अपने बुतों की का कुर्ब हासिल करने के लिए, लात मनात और फुगल और तिज्जा जो हैं इनके कुर्ब को हासिल करने के लिए ये कुर्बानी किया करते थे। और ये हुरमत वाला महीना अरब दौर में भी था, वो अपने हथियार उतार दिया करते थे और इस महीने में जंग नहीं किया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे फरमा दिया, इसलिए कि दीन इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, दीन इस्लाम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितना जोर कुफार मुशरिकीन यहूद व नसारा की मुखालफत पर दिया किसी चीज पर नहीं दिया। इसलिए कि दीन इस्लाम का अपना तशख्खुस है, दीन इस्लाम जो है ये तमाम अदियान पर गालिब होने वाला दीन है, ये मोहताज नहीं है, ये किसी को कॉपी करने का मोहताज नहीं है। इसकी तमाम शरीयत जो है वो अल्लाह की तरफ से नाजिल करता है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े फरमा दिया, खालिफुल यहूद व नसारा, के यहूद व नसारा की मुखालफत करो। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इस महीने में सहाबा के हाथों पर मारा करते थे अगर किसी सहाबी ने रोजा रखा होता, सिर्फ इस वजह से कि कहीं दौरे जाहिलियत की मुशाबियत ना हो जाए, मुखालफत करवाने के लिए। और उनके हाथों में मारा करते कि खाने में हाथ डालें और खाना खाएं ताकि ये मुशाबियत ना हो जाए। वो सहाबा कराम, वो खैरुल कुरून और वो खुलफाए राशिदीन का उसवे हसना तो ये था कि जहां पर जरा सी मुशाबियत का भी डर होता वो काम ना करते। लेकिन कोई शख्स अगर नफली रोजे रखने वाला है आम दिनों में, जैसा कि अहादीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर और जुमेरात का रोजा रखा करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्याम बीस का रोजा रखा करते थे, चांद की 13, 14 और 15 के 3 रोजे ये नफली रोजे हैं, इनकी बड़ी फजीलत है, एक रोजे का सवाब अल्लाह के हाँ, कोई शख्स खालिस अल्लाह ही की रजा के लिए रोजा रखे 70 साल उसे जहन्नम से दूर कर दिया जाता है। ये फजीलत है एक रोजेदार की और ये तो नफली रोजे हैं। अल्लाह से दुआ करें कि अभी कुछ दिनों के बाद रमजान का मुबारक महीना आने वाला है, अल्लाह ताला हम सबको नसीब करे। जब हमारे दीन इस्लाम में हर बात बता दी गई, हर इबादत का बता दिया गया, हर नफली रोजे और फर्ज का बता दिया गया, फिर हमें जरूरत क्या है खुद साख्ता बातों को लेने की? हमें ऐसे मन घड़त किस्से कि जिनकी ना दलील कुरान में है, जिनकी ना दलील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान में है, फिर हम वो क्यों लेते हैं? सही बुखारी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला बिदअती की तौबा कबूल नहीं करता। क्यों? उस वक्त तक के जब तक वो अपनी बिदअत से बाज ना आ जाए, जो काम उसने दीन के अंदर इजाद किया है, जो काम उसने मखसूस किया है दीन इस्लाम के अंदर, कोई रोजा रखे किसी दिन के साथ मखसूस करके, इसकी इजाजत नहीं है। जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया
उन रोज़ों की अहमियत भी है और उनका सवाब भी है। और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया, कोई शख्स उस पर अमल करना चाहता है तो ज़ुबान से तो चाहे कहे या ना कहे, उसका अमल ये कहता है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा इल्म रखने वाला है, माज़ल्ला नऊज़ु बिल्लाह। जो बात हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई, इसका मतलब ये है कि उसका दीन के साथ कोई ताल्लुक नहीं। और जो हमें बता दिया गया उस पर हम अमल नहीं करते, जो हमें बताया नहीं गया हम उसके पीछे भागते हैं। आज अपने इर्द गिर्द नजर डालें, कितने लोग हम में से वाजिबात की पाबंदी करने वाले हैं, वाजिबात सारी नमाजें अदा करने वाले हैं, रोजे हज और ज़कात देने वाले और इन तमाम फराइज को अदा करने वाले हैं। ये देखेंगे जितने लोग बिदात में मुलविस नजर आएंगे, वाजिबात को अदा करने वाले नहीं होंगे। माहाना बिदात, सालाना बिदात, कोई महीना हमने मखसूस कर लिया नजर न्याज के लिए, कोई हमने मखसूस कर लिया रजब के कुंडों के लिए, कोई हमने मखसूस कर लिया 27 रजब के नाम पे, शब मेराज के नाम पे रोजा और रात को क्याम करने के लिए, कोई हमने ईद मिलाद के लिए मखसूस कर लिया, और कोई हमने नियाज हुसैन और सबीलों के लिए मखसूस कर लिया। भाइयों, ये कौन सा दीन है? ये मेड इन इंडिया पाकिस्तान दीन कहां से आया? दीन तो वो है कि जिसमें अल्लाह का हुक्म हो, किताबुल्लाह में मौजूद हो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन में मौजूद हो। उसके अलावा अगर हम किसी और चीज को दीन का नाम दे भी दें, वो बिदअत तो हो सकती है और दीन नहीं हो सकता। और बिदअत कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, के तमाम की तमाम बिदअत गुमराहियां हैं और तमाम की तमाम गुमराहियां जहन्नम में ले जाने का बाइस हैं। हमारा दीन बहुत ही सादा और बहुत ही आसान है, किसी किस्म का इसमें इबहाम नहीं है, कोई कन्फ्यूजन नहीं है और इसमें कोई ऐसी सख्ती नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की इताअत की नज़र कोई माने उसे पूरा करे, और अगर कोई अल्लाह की नाफरमानी की नज़र माने उसे हरगिज़ पूरा ना करे। नज़र क्या है? अरबी में नज़र कहते हैं अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के लिए किसी चीज़ को सदका करना, अल्लाह के लिए किसी चीज़ का मानना कि मैं अल्लाह के रास्ते में ये जानवर ज़िबा करूँगा, इसको नज़र कहते हैं अरबी में, और इसी को फारसी में नियाज कहते हैं, इसी को उर्दू और हिंदी में मन्नत कहते हैं। अब ये नज़र, नियाज, मन्नत, ये तीनों एक ही लफ्ज़ के तीन माने हैं। हमारे यहाँ सुना है आप लोगों ने भाई, कहते हैं नजर अल्लाह नियाज हुसैन। ये ऐसे ही है जैसे एक शख्स कहे कि इबादत अल्लाह की और बंदगी हुसैन की, माज़ अल्लाह। इसलिए इबादत और बंदगी एक ही लफ्ज़ है, इसका माना एक है, नाम दो हैं। इसी तरह नजर, नियाज, मन्नत, ये तीन लफ्ज़ हैं, माना एक है, तीनों जुबानों में डिफरेंट माना है, माना एक है, नाम डिफरेंट है। अरबी में जिसको नजर कहते हैं, फारसी में उसी को जो है न्याज कहते हैं, उर्दू और हिंदी में मन्नत कहते हैं। जी मैंने मन्नत मानी है, ये जो मन्नत मानना है, ये जो न्याज देना है, ये जो नजर मानना है, ये सिर्फ एक अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मानी जा सकती है। इसके अलावा किसी बुजुर्ग के लिए, किसी सहाबी के लिए, किसी नबी के लिए भी अगर ये नजर मानी जाएगी वो शिर्क होगा और शिर्क अकबर होगा, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। हमें अपनी तौहीद तो सही कर लेनी चाहिए। जिंदगियां तो हमारी 40 और 50-50 साल गुजर चुकी, कम से कम हमारा अकीदे तौहीद तो सही हो, हमें यह तो पता हो कि शिर्क क्या है और तौहीद क्या है, सुन्नत क्या है और बिदत क्या है। आज हमें तो अपने अकीदों की ही हमारी इसलाह नहीं हो सकी, हमें तो ये फर्क मालूम नहीं कि एक जानवर अल्लाह के लिए ज़िबा किया जाए तो उसका क्या सवाब है, और अगर वही जानवर किसी गैरुल्लाह के नाम पे ज़िबा किया जाए उसका गुनाह कितना है। अल्लाह कुरान में कहता है इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैता वदमा वलहमल खिंजीर वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह। अल्लाह ने मुर्दार हराम कर दिया, खून हराम कर दिया, खिंजीर का गोश्त हराम कर दिया, और गैरुल्लाह के नाम पे ज़िबा करने वाली जो भी चीज है, वो कोई जानवर है, कोई बकरा है, कोई ऊंट है, कोई मुर्गी है, किसी कब्र, किसी मज़ार पर, किसी बुजुर्ग के अस्तहान पर जाके ज़िबा की जाएगी, वो हराम है। सूरह बकरा आयत नंबर 173।
173 पढ़िए, इसका तर्जुमा पढ़िए, इसकी तफसीर पढ़िए कि अल्लाह ने जो चीज़ें पहले हराम की हैं वो मुर्दार है, खून है, खिंजीर का गोश्त है, और सबसे आखिर में सबसे जो हम जिसको बड़े मज़े से खा जाते हैं, घरों में लेके आते हैं, हम बड़े मज़े से हम भी खाते हैं, हमारी औलादें भी खाती हैं, वो मुजरदा और पलाव है, वो मुर्गे हैं, वो बकरे हैं कि जो गैरुल्लाह के नाम पर ज़िबह किए जाते हैं। हमें सोचना पड़ेगा कि दीन इस्लाम वो दीन है कि जो हमारे रस्म और रवाज का नाम है, वो दीन है कि जो हमारे घर में बरसा बरस से राइज है, वो दीन है जो हमारे मोहल्ले के मौलवी साहब ने हमें बता दिया, या वो दीन है जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर तो दीन वो है जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है, फिर हमें अपने हर हर अमल को चेक करना पड़ेगा, हमें अपनी जात का, अपने घर वालों का, अपने अहलो अयाल का, अपने वालदैन की हर बात का तनकीदी जायजा लेना पड़ेगा। ये नहीं कि आंखें बंद करके जिसने जो बात कह दी उसको मान लिया जाए, ये मुसलमान का तरीक़ेकार नहीं है। दुनिया के मामले में हम आंखें बंद करके किसी की बात नहीं मानते, दुनिया के मामले में हर बात की तहकीक करते हैं, कोई छोटी सी छोटी चीज खरीदने जाते हैं हम यही सोचते रहते हैं हमारे साथ फ्रॉड ना हो जाए, हमें कोई दो नंबर चीज कोई चाइना की ना दे दे जापान दिखाकर, धोखे से ये कहे कि ये जापानी है और हम चाइना की चीज ना उठा लाए। वहां पर अकल भी इस्तेमाल करते हैं, वहां पर अपना शऊर और वहां पर मुशावरत भी करते हैं, चार लोगों से पूछते भी हैं, हाँ तुमने भाई फलां टाइम वो चीज ली थी, कितने की मिली थी और कौन सी मेक थी उसकी, कौन सा मॉडल था, कहाँ की बनी हुई थी। भाइयों क्या ये दीन ही इतना गया गुजरा हो गया नाउज़ु बिल्ला कि इस दीन को अडॉप्ट करने के लिए, इस दीन पर अमल करने के लिए, इस दीन को अपने जिंदगियों के ऊपर नाफिज करने के लिए हम किसी से पूछते ही नहीं, जो आता है हमें कोई बात बताकर चला जाता है, आंखें बंद करके मान लेते हैं। क्या ये दीन का मुकाम और ये दीन का एहतराम है? हमें पूछना चाहिए, हमें सवाल करना चाहिए, ये हमारी आखिरत का मसला है। दुनिया की जिंदगी अच्छी या बुरी गुजर जाएगी लेकिन आखिरत की जिंदगी हमेशा की जिंदगी है। कोई ऐसा आलिम या कोई ऐसा उलमाए सू में से ऐसा शख्स जो दुनिया का भूखा हो, जो दुनिया की दौलत इकट्ठी करना चाहता हो, जो दुनिया की शोहरत का भूखा हो, कहीं आके हमारे ईमान पर और हमारे माल पर डाका ही ना डाल जाए। यही वजह है कि आज हमारे इर्द गिर्द जिन इलाकों से हम आए हैं वहां पर दीन इस्लाम और वो दीन इस्लाम के जिसको लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे वो हमें बड़ा ही खाल खाल नजर आता है, इल्ला माशाअल्लाह। अक्सरियत जो है वो शिर्क और बिदात में घिर चुकी है और इसके जिम्मेदार हम खुद हैं, इसके जिम्मेदार वो उलमा नहीं हैं, इसके जिम्मेदार हम हैं कि जिन्होंने कभी अपना मुंह खोलने की भी जुरत नहीं की, कभी किसी ने ये पूछने की भी जुरत नहीं की कि मौलाना साहब, अल्लामा साहब, आप जो ये बात बता रहे हैं कुरान की कौन सी आयत का मफहूम है, हदीस का कौन सा मसला है, हदीस की कौन सी किताब है, इसलिए कि हमारे पास तो वक्त ही नहीं, हमारे अंदर अक्सरियत ला इल्मों की है और बाकी जो बची है वो लापरवाहों की है। दो ही तरह के लोग हैं, एक अक्सरियत जिनके पास इल्म नहीं और बाकी बचे हुए लोग वो हैं जिनको परवाह नहीं, उन्हें पता है बस कलमा पढ़ लिया है ला इलाहा इल्लल्लाह, बस अब हमारा बेड़ा पार है, अल्लाह गफूर रहीम है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी शिफात करनी है, हमें जन्नत में जाने से कौन रोकेगा। अब हम चाहे तो हर महीने की जो बिदत है उसको सीने से लगा लें, हम चाहे तो कब्रों पर जाकर सजदे कर लें, चाहे तो कब्रों पर जाकर नजर न्याज दे दें, चाहे तो नजर अल्लाह और न्याज हुसैन के नारे लगा लें। भाइयों, गैरुल्लाह की न्याज देना, गैरुल्लाह की नजर देना, ये शिर्क अकबर है, ये शिर्क है और ये ऐसा शिर्क है कि जिसके बारे में नबी अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया सूरह निसा में, इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि जिसने मेरे साथ शिर्क किया
मैं उसको हरगिज माफ नहीं करूंगा और उसके अलावा जिसको चाहूं माफ कर दूं। अल्लाह चाहे जिसने शिर्क ना किया, अल्लाह चाहे तो बगैर जहन्नम में भेजे जन्नत में भेज दे, अल्लाह चाहे तो उसके गुनाहों की सजा देकर उसे जन्नत में भेज दे, लेकिन जिसने अल्लाह के साथ शिर्क किया बगैर तौबा किए मर गया, अल्लाह ने अपने ऊपर पाबंदी लगा ली कि वो दायमी जहन्नमी है। चाहे मुसलमानों के घरों में पैदा होने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद सारा दिन 1000 दफा ला इलाहा इल्लल्लाह की निसाब और गर्दाने करने वाला हो, अगर शिर्क पे मर गया उसका ये कलमा पढ़ना उसको फायदा नहीं देगा। इसी तरह ये रजब का जो महीना है इसके अंदर खुद साख्ता इबादात बना ली गई जिनका कुरान और सुन्नत से कोई सबूत नहीं। इसमें रोजे का रखना, नफली रोजा रखना, उसमें किसी किस्म का कोई ना तो पाबंदी है और ना ही किसी किस्म की ममानियत है, ना ही कोई हुरमत है, लेकिन रजब के महीने को मखसूस करके इसमें रोजा इस नियत से रखना कि इसमें इसकी फजीलत है, ये बिदत है। रजब में खसूसन क्याम करना ये बिदत है कि रजब की फजीलत की वजह से, रजब की फजीलत मैंने आप भाइयों को बता दी सही बुखारी के हवाले से भी कि रजब हुरमत वाला महीना है। रही बात इसमें रोजा रखना, इसमें कुर्बानी करना, और इसमें एक और बिदत जो 4वीं सदी हिजरी में चली सलातुर रगाइब के नाम से, कि वो ऐसी नमाज पढ़ी जाती है कि जिसमें 12 रकतें पढ़ी जाती हैं, 6 सलामों के साथ 2-2 रकत करके 12 रकतें पढ़ी जाती हैं, हर रकत में 3 दफा सूरह कदर पढ़ी जाती है और 12 दफा सूरह इखलास पढ़ी जाती है। ये सलातुर रगाइब जो है इसको तमाम आइमा मुहद्दिसीन ने इसको बड़ी ही कबीह बिदत कहा है कि जिसका दीन इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं। लिहाजा भाइयों महीने इस्लामी जो हैं इनकी जो फजीलत कुरान और हदीस में आई है हमें उसी तक महदूद रहना चाहिए। हमें सुनी सुनाई बातों पर, और कई दफा हम ऐसे काम कर जाते हैं अगर उसकी असलियत हमें पता चल जाए तो हम सारी जिंदगी पछताते रहें कि हम किन के आलाकार बने रहे। पहली बात, इस महीने को मखसूस करके रोजा रखना, रातों को क्याम करना, सलातुर रगाइब पढ़ना, ये बिदती आमाल हैं, दीन इस्लाम में और सुन्नत में इसका कोई सबूत नहीं। तमाम भाइयों को इसलिए बार बार बता रहा हूं कि दलील मिल जाए तो मुझे भी दीजिएगा, इसलिए कि मैं भी तालिब इल्म हूं। आप भाइयों से भी गुजारिश है कि खुदारा सवाल किया करें, जो लोग आपको दीन के मसले बताते हैं उनसे पूछा कीजिए कि मौलाना साहब ये मसला कहां से है, ये कोई तौहीन नहीं है, ये कोई बेअदबी नहीं है, सवाल करना आपका हक है, सवाल कीजिए। और जब किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की बात आ जाए, जब तहकीक कर लें, उसके बाद फिर दिल के अंदर किसी किस्म की कोई कजी और किसी किस्म की कोई जो है वो घुटन नहीं होनी चाहिए, फिर मनोअन किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल करना चाहिए। ये एक मोमिन और मुसलमान का काम है। इसके बाद दो बड़ी बातें आप भाइयों के सामने रखना चाहता हूं, एक 22 रजब के हवाले से और एक 27 रजब के हवाले से। 22 रजब को इमाम जाफर सादिक रहमहुल्लाह के नाम पर कुंडे भरने का रवाज बड़े सगीर पाक और हिंद में तो बहुत ज्यादा है। ये बिदत जो है ये 20वीं सदी में शुरू हुई, 1904 ईस्वी में इसका आगाज हुआ हिंदुस्तान के इलाके रामपुर से, और इसमें जो लोग शामिल हैं वो रवाफिज इसमें शामिल हैं, अहले तशय्यो जो हैं उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया। और वो क्यों करते हैं, उन्होंने ड्रामा तो ये रचाया कि ये हम इमाम जाफर सादिक रहमहुल्लाह के इसाले सवाब के लिए करते हैं। पहली तो बात ये है शरण इसाले सवाब का ये तरीका ही गलत है। दूसरी बात ये है इमाम जाफर सादिक रहमहुल्लाह का ना तो यौम पैदाइश रजब का है ना यौम वफात। इमाम जाफर सादिक रहमहुल्लाह 17 रमजान सन 83 हिजरी में पैदा हुए और उनकी वफात शवाल के महीने 148 हिजरी में हुई।
और रजब में ये काम करने की वजह क्या है। 22 रजब को हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह ताला अन्हों की वफात हुई और ये अब्दुल्ला बिन सबाइयों ने, ये सबाइयों के एजेंटों ने, ये यहूदो नसारा के एजेंटों ने हमें अपने सहाबा कराम की गुस्ताखी और उनकी फौतगी के दिन जश्न मनाने वाला बनाया कि जिस दिन वो फौत हुए उस दिन हमारे यहाँ जो है वो कूड़े भरे जाते हैं, हलवा पूरी का बंदोबस्त किया जाता है। कहते ये हैं कि इमाम जाफर सादिक रहमहुल्ला के ये कूड़े हैं, उनका इसाले सवाब है और उसके लिए एक मन घड़त एक मौजू किस्सा भी एक लकड़हारे वाला जो है वो उन्होंने घर लिया। लेकिन 22 रजब को हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह ताला अन्हो कातिब वही नबी के सहाबी उनकी वफात हुई। चलो वो करें तो समझ में आती है, हमें क्या हो गया, क्या हमारे ईमान भी इतने गए गुजरे हो गए कि जिस दिन सहाबा कराम इस दुनिया से जाएं हम उस दिन जश्न मनाएं, उस दिन खुशियां मनाएं और मिठाइयां तकसीम करें और ये शीरनियां तकसीम करें। किसी ने कभी ये सोचा भी है, कभी किसी ने किसी बात की तहकीक करने की कोशिश की है? और आज ये काम हम सुनियों में बड़ा आम है, हर अहले सुन्नत इल्ला माशाअल्लाह जिनको अल्लाह, जिनके ऊपर अल्लाह का खसूसी फजलो करम है, वरना अक्सरियत उनके साथ मिलकर इस दिन को मनाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, ला तसुब्बु असहाबी, मेरे सहाबा को गाली मत दो। फरमाया कि मेरे सहाबा एक मुट्ठी जौ जो है वो सदका करें, तुम लोग ओहद पहाड़ के बराबर सोना जो है सदका करो, उस अजर को नहीं पहुंच सकते। और ये गालियां देते हैं हमारे सहाबा को, ये गालियां देते हैं अशरा मुबशरा को। और एक और बात भी बता दूं, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन कि जिनको अबू लूलू फिरोज ने खंजर मारकर शहीद कर दिया था, यही दुश्मनाने दीन उसके मिजार का तवाफ भी करते हैं, उसकी ताजीम भी करते हैं, उसका यौम पैदाइश भी मनाते हैं और वहां जश्न मनाते हैं। हम तो खुद जो हैं, हमें तो अपने दीन का पता नहीं, हमने दूसरों की हरकतों को क्या देखना है, हमें तो खुद ये मालूम नहीं कि हमारा अकीदा क्या है, हमें तो ये मालूम नहीं कि सुन्नत और बिदत में फर्क क्या है। जो हमें जहां लगा देता है हम लग जाते हैं। भाइयों, ये बहुत बड़ा जुल्म है हमारा अपने ऊपर कि हम ऐसे दिन मना जाते हैं कि जो हमारे सहाबा कराम कि जो अल्लाह जिनसे राजी हो गया, रजी अल्लाह अन व रजू अन के सर्टिफिकेट मिल गए जिनको, हम उनके दुश्मनान के साथ मिलकर उन्हीं सहाबा के बारे में खुशियां मनाते हैं, उन्हीं के दिनों में शिरकत करते हैं, उन्हीं की सेलिब्रेशन में शरीक होते हैं। ये तमाम भाई अपने जहनों में ये बात बिठा लें, अपने घरों में बता दें, आज 15 रजब है, इस 22 रजब को कोई सुन्नी जो है ये काम मत करे, अपने घरों में बता दें। आप भाइयों को बताने का मकसद ये है कि दुश्मनाने दीन जो हैं, यहूदियों के जो एजेंट हैं, अब्दुल्ला बिन सबा यहूदी जो है, जो शियाने अली की बुनियाद रखने वाला सबसे पहला शख्स था, उनके नक्शे कदम पर मत चलिए और दीन की बुनियादों को गिराने वालों को अपना दुश्मन ही समझें, उनके साथ दिलों में मोहब्बतें ना रखें, सहाबा कराम की गुस्ताखियां और उनको गालियां देने वालों को अपना दोस्त ना बनाएं। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला हमें इस महीने की तमाम बिदात से बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। ऐ अल्लाह, जो अनजाने में जो हमसे गलतियां हो गई, जो अनजाने में हमने इस दिन को ताजीम दी और इस दिन पे जो काम किए, अल्लाह उसको माफ फरमाना। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। आज का जुमा खुतबा जुमा रजब के हवाले से और उसके मसाइल के हवाले से था कि रजब का महीना जो है ये हुरमत वाला महीना है और उन चार महीनों में से एक महीना है कि जो हुरमत वाले महीने हैं पूरे साल में। इसमें ना तो खसूसी तौर पर रोज़ा रखना, क़याम करना, सलातुल रगाइब पढ़ना, कुर्बानी करना, ये तमाम चीज़ें इस महीने में मखसूस करके करना ये बिदत के ज़ुमरे में आती हैं। जो शख्स आम महीनों में नफली रोज़े रखने वाला हो, जिसमें 13, 14, 15 तारीख का या पीर और जुमेरात का रोज़ा रखने वाला हो, या आम दिनों में भी आम महीनों में भी सदका करता हो, अपनी रूटीन में वो सदका करता है तो उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन इस महीने को मखसूस करके अपने दिल में वो फजीलत ला के कभी ये कोई फजीलत वाला महीना है वो काम करना बिदत के ज़ुमरे में आता है। आखिरी बात 27 रजब के हवाले से आप भाइयों के सामने रखना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ शबे मेराज मनाई जाती है 27 रजब को, जबकि मेराज का जो वाकया है बिल्कुल बरहक है और इसी वाकये में हमारे ऊपर नमाजें जो हैं फ़र्ज की गई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमानों की सैर कराई गई, इमामुल अंबिया बैतुल मक़दस में तमाम अंबिया इकराम की जो है उन्होंने इमामत की, ये तमाम वाकयात पेश आए। ये एक तवील मौजू है शबे मेराज के हवाले से, इंशाल्लाह मेराज के वाकये के हवाले से इंशाल्लाह किसी खुतबे में किसी जुमे में हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन 27 रजब को शबे मेराज मनाना, चरागा करना, रात को क़याम करना और दिन में रोज़ा रखना, इसकी कोई शरी हैसियत नहीं है। पहली तो बात यह है कि ये 10 से ज़्यादा अकवाल मौजूद हैं कि जिसमें ये बात ही कम्प्लीटली वाजे नहीं है कि ये मेराज हुई कब। बाज़ अकवाल में ये हिजरत से कुछ महीने पहले हुई, बाज़ में ये हिजरत के कुछ महीने बाद हुई, लेकिन इसमें उस महीने या तारीख का कोई तायुन नहीं है। और फ़र्ज कर लें, अगर हम ये मान भी लें कि ये 27 रजब को ही हुई, फिर भी ये जो काम हम करते हैं इसकी इजाज़त हमें दीन नहीं देता। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस मेराज के वाक़े की फजीलत बयान नहीं की, इस दिन रोज़ा रखना, इसकी रात को क़याम करना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं, ताबईन तबा ताबईन से खैरुल कुरून से सहाबा कराम से ये अमल साबित नहीं, फिर हमें भी ये करने की इजाज़त नहीं है। इसलिए कि ये गुस्ताखी और तौहीन में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन इस्लाम को मुकम्मल करने के बाद इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए, अगर आज हम कोई ऐसा काम करते हैं जिसका हुक्म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं दिया तो वो मर्दूद है, वो रद्द है, उसका अल्लाह के यहाँ कोई सवाब नहीं और वो बिदत के ज़ुमरे में आता है। लिहाजा भाइयों, काम वो करें जो हमारे करने वाले हैं, काम वो करें जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह से साबित हैं। अपनी नमाजों की पाबंदी करें, रोज़े रखें, नफली रोज़े रखें, हज करें, ज़कात अदा करें और अपने अकीदों की सबसे पहले इसलाह करें। ये काम हमारे ज़िम्मे हैं। एक सहाबी, एक देहाती ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे वो काम बता दें कि जिससे ना तो मैं ज़्यादा करूँ और ना कम करूँ और मैं जन्नत में चला जाऊँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही पाँच चीज़ें बताईं कि अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आ, नमाज अदा कर, रोज़ा रख, ज़कात अदा कर और हज कर, तो जन्नत में चला जाएगा। उसने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप गवाह हो जाइए, ना मैं इससे ज़्यादा करूँगा और ना मैं इससे कम करूँगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया कि जिसने कोई जन्नती शख्स देखना हो इसको देख। हमारे लिए जन्नत में जाना इंशाअल्लाह बड़ा आसान है। ये पाँच चीज़ें हमने करनी है, हमें क्या ज़रूरत है इधर उधर हाथ मारने की और इधर उधर के कामों में घुसने की। हमें ये पांच चीज़ें सुन्नत के मुताबिक हम कर लें, इंशाअल्लाह हम जन्नत में जाने वाले हैं। अल्लाह से दुआ करें अल्लाह ताला
हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। अल्लाह ताला हमारी औलादों को नेक फरमा दे। ए अल्लाह हमारे मुल्क पे रहम फरमा। ए अल्लाह मुसलमानों के हाल पे रहम फरमा। ए अल्लाह यहूद व नसारा को तबाह बर्बाद फरमा। ए अल्लाह हमारी औलादों को नेक बना दे। ए अल्लाह जितने गुनाह हम कर चुके हैं अल्लाह उनको माफ़ फरमा दे। जितने बीमार हैं अल्लाह ताला तमाम बीमारों को शिफाए कामला आजला नसीब फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतस तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून।